सोते ही अगर आपके खर्राटे पूरे कमरे का कॉन्सर्ट बना देते हैं और घर वाले रात भर चैन की नींद से नहीं सो पाते हैं, तो इसमें बिल्कुल भी मजाक समझने की गलती मत कीजिए, क्योंकि खर्राटे सिर्फ अनोइंग आवाज नहीं, कई बार बॉडी का वार्निंग सिग्नल भी होते हैं। और ठंड के मौसम में तो ये प्रॉब्लम और भी ज्यादा बढ़ जाती है। तो सवाल अब ये उठता है कि खर्राटे आते क्यों हैं और बिना दवाइयों के इसे रोका कैसे जा सकता है। चलिए मैं बता देती हूँ इस वीडियो में। सबसे पहले समझते हैं कि खर्राटे आते क्यों हैं। देखिए, खर्राटे तब आते हैं जब सोते समय